तो हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल और मेरे चैनल टी रोइडा में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने कंप्यूटर में रैम कैसे लगाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप जैसे ही अपना सीपीयू को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। फ्रेंड्स, ये देख सकते हो। फ्रेंड्स, आपको मदरबोर्ड में यहाँ दो स्लॉट दिखेंगे। फ्रेंड्स, ये देख सकते हो। उसमें आपको रैम लगानी है। फ्रेंड्स, ये खुले रहेंगे जैसे कि ये देख सकते हो। फ्रेंड्स, इसमें आपको रैम लगानी है। तो फ्रेंड्स, मैं अभी रैम लेकर आ जाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो, ये मेरे पास एक रैम है, ये मैं लगाने वाला हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स, यहाँ इसको सबसे पहले इसका ये होल देख लेना फ्रेंड्स। एंड फ्रेंड्स, इसको कुछ इस तरह से इसमें डालना है। ये देख सकते हो फ्रेंड्स। अगर फिक्स आने पर इसको यहाँ से दबाना है, ये बंद हो गया फ्रेंड्स। एंड इसी तरह से इस साइड से इसको दबाना, ये बंद हो गया फ्रेंड्स। एंड फ्रेंड्स, ये बंद होने के बाद इसको ऐसे लॉक कर देना फ्रेंड्स। ये हो गया इस साइड से। एंड इस साइड से भी कर लेते हैं फ्रेंड्स, ये हो गया। ये देख सकते हो फ्रेंड्स, इस तरह रैम को डालते। अगर फ्रेंड्स इसको खोलनी हो तो इस वाले को इस साइड करते और फ्रेंड्स इस वाले को भी इस साइड करते। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हो रैम बाहर आ चुकी है। इसको फिर से लगाना हो तो यहाँ काना देख लेना फ्रेंड्स, यहाँ से आपको फिक्स आनी चाहिए। एंड फ्रेंड्स, इसको दबा देनी है दोनों साइड से, ये बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में।